ये गाड़ी चेक करें माशाल्लाह से, डॉटसन तैयार की है डायनोटेक वालों ने। एवोल्यूशन की इंजन है, टर्बो चार्ज, कार्बन फाइबर का टचअप दिया हुआ है माशाल्लाह। गाड़ी चेक करें, बहुत ज़बरदस्त बनाई है। सेमी स्लिक टायर डाले हुए हैं। बहुत प्यारी गाड़ी बनाई हुई है। इंजन है पीछे का।